क्या आपने कभी सोचा है कि मौसम विभाग यानी आईएमडी को पहले से ही कैसे पता चल जाता है कि कल बारिश होगी? इसका जवाब है सैटेलाइट, रेडार और हजारों मौसम केंद्र। ये लगातार बादलों, हवा की दिशा, नमी और तापमान पर नजर रखते हैं। इन सभी जानकारियों को विशेष करके मौसम का पूर्वानुमान तैयार किया जाता है। हालांकि मौसम का अनुमान 100% सही नहीं हो सकता, लेकिन आधुनिक तकनीक के मदद से इसकी सटीकता पहले से ही काफ़ी बेहतर होगी। ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।